हेलो ऑल। आज हम हाइड्रोजन टेस्टिंग पढ़ेंगे। तो ये एसिड बेसिस नाम का चैप्टर है क्लास 10th में, उसका एक सब टॉपिक है। तो इसके अंदर पहले हम डेफिनेशन देख लेंगे रिएक्शन क्यों हो रही है, फिर रिएक्शन के बारे में देख लेंगे, जो सॉल्ट बनता है वो देख लेंगे, जो गैस इवॉल्व हुई है वो देख लेंगे, एंड फाइनली हम कोशिश करेंगे कि एक क्लास में क्वेश्चन है वो हम सॉल्व करें। सो लेट्स बिगिन। तो पहले हम इसका डायग्राम खोल लेते हैं जिससे हमारे हेल्प हो सके। तो अगर आप ये सेटअप थोड़ा देखें तो आप यहाँ पाएंगे कि यहाँ पे एक टेस्ट ट्यूब ले रखी है हमने। एक सेकेंड, या हाँ, ये एक टेस्ट ट्यूब ले रखी है हमने, ये रही टेस्ट ट्यूब। और इसमें हमने जिंक ग्रैन्यूल्स डाल रखे हैं। तो ये जिंक ग्रैन्यूल्स डाल रखे हैं और जो एसिड लिया है हमने डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लिया है। ठीक है जी। तो जब हम इसको रिएक्शन करते हैं तो गैस इवॉल्व होती है, वो डिलीवरी ट्यूब के थ्रू सोप वाटर में पास होती है और वो फिर हम टेस्टिंग करते हैं। इसमें एक क्वेश्चन आता है कि हमने जिंक ग्रैन्यूल्स क्यों लिए, पाउडर क्यों नहीं लिए, या फिर और कुछ नहीं क्यों नहीं लिए। यार, इसका बेसिक मतलब ये है कि हम जिंक ग्रैन्यूल इसे लेते हैं जिससे कि है ना, जो पाउडर होता है उसका सरफेस एरिया ज़्यादा होता है। तो जब रिएक्शन होती है वो वॉयलेंट भी हो सकती है, और वो गैस जो निकल रही है वो हमें स्टडी स्टडी चाहिए होता है, मतलब कि धीरे धीरे गैस निकले, कंट्रोल्ड हो। इसलिए हम जिंक ग्रैन्यूल्स लेते हैं, क्योंकि उसका सरफेस एरिया कम होता है तो वो धीरे धीरे करके रिएक्ट करता है और हमें स्टडी फ्लो में गैस निकलती है, तो हमारे काम आती है। ठीक है जी। और ये सोप वाटर इसलिए लेते हैं क्योंकि सोप वाटर क्या करता है, जैसे कि पानी में हम जब ये क्या बोलते हैं, एयर ब्लो करते हैं। बचपन में हमने मेले में जाके वो एयर ब्लो करते हैं ना, उसमें तो वो बबल क्रिएट हो जाता है। तो बबल कैसे क्रिएट हुआ, उसमें गैस जो हम ब्लो करते हैं वो ट्रैप हो जाती है। सिमिलरली यहाँ पे जो गैस डिलीवरी ट्यूब से निकल रही है, यहाँ देखिए डिलीवरी ट्यूब से जो गैस निकल रही है वो है H2। तो ये गैस क्या है, यहाँ पे ट्रैप हो जाती है, H2 गैस ट्रैप हो जाती है बबल्स में। तो जब हम उसको टेस्ट करते हैं तो वो सही तरीके से दिखता है। ठीक है जी। तो हम इसका पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। सो ये डेफिनेशन बोलता है, पहले मैं इसको इंग्लिश में बोलता हूँ फिर हिंदी में समझा दूंगा। सो इट इज़ अ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन एज जिंक इज़ हायर इन रिएक्टिविटी सीरीज देन हाइड्रोजन, सो इट डिस्प्लेसेस हाइड्रोजन एंड फॉर्म सॉल्ट। इसका मतलब सिंपल ये है कि ये जो रिएक्शन है जिसमें हम टेस्ट कर रहे हैं हाइड्रोजन गैस का, ये एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वो होता है जिसमें एक हायर रिएक्टिविटी वाला जो मेटल है वो एक लो रिएक्टिविटी को डिस्प्लेस कर देता है। ठीक है। इस केस में जो लो रिएक्टिविटी है, सॉरी, इसमें जो लो रिएक्टिविटी वाला है वो हमारा हाइड्रोजन है। ये रहा हाइड्रोजन। हाई रिएक्टिविटी वाला कौन है, वो है जिंक। ये है लो रिएक्टिविटी। तो ये इसको डिस्प्लेस कर देता है और एक सॉल्ट बना लेता है। तो इसकी रिएक्शन देख लेते हैं हम। इसमें है जिंक ग्रैन्यूल्स, ठीक है, और हमने इसमें ऐड किया है क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड। तो जब इसकी रिएक्शन होती है तो जिंक क्या करेगा, इसको किक कर देगा, क्योंकि इससे ज़्यादा रिएक्टिव है तो इसको आउट कर देगा। तो ये हमें गैस के फॉर्म में मिल जाएगा और एक सॉल्ट बन जाएगा जिंक सल्फेट का। सो ये रिएक्शन था हमारा। अब हम मतलब पढ़ लेते हैं कि इसकी टेस्टिंग कैसे करेंगे। तो टेस्टिंग करने का एक तरीका है यार, सिंपल, कि हमें एक बर्न फ्लेम या मैच स्टिक या फिर कैंडल जो भी हमें मिले, हम उसको बबल के पास लेके जाएंगे। तो हम देखेंगे कि जो बबल है वो पॉप हो जाएगा, वो फूटेगा पॉप साउंड के साथ, और फ्लेम बुझ जाएगी। क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस है वो कंबस्चन को सपोर्ट ज़्यादा नहीं करती है, तो वो बुझ जाएगी, फ्लेम बुझ जाएगी और वो बबल पॉप साउंड के साथ बस्ट हो जाएगा। तो ये हमारा टेस्ट था। अच्छा, यहाँ पे लिखा है कि सोप में एक्सप्लेनेशन ही है वो जो मैंने आपको पहले बताया था कि हमें सोप वाटर क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस है वो ट्रैप हो जाएगी। जैसे ये बबल है तो इसमें हाइड्रोजन गैस ट्रैप रहेगी। तो अब आप इसके पास जब कैंडल लाओगे, फ्लेम लाओगे किसी भी चीज़ का, तो ये फटेगा। ये फटेगा तो साउंड आएगा, पॉप साउंड, इस कारण लाते हैं। उसी तरीके से यहाँ पे लिख रखा है कि जिंक ग्रैन्यूल का क्या होता है, कम सरफेस एरिया होता है एज़ कम्पेयर टू जिंक पाउडर। तो हमें जो रिएक्शन है वो कंट्रोल और स्टडी मिलती है, ये हमारा इसका बेनिफिट रहता है। अब हम आते हैं क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन ये है, व्हाट विल बी द प्रोडक्ट इफ़ कॉपर इज़ एडेड टू
H2SO4। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि अगर हमने जिंक की जगह पे कॉपर ऐड कर दिया तो रिएक्शन में प्रोडक्ट क्या बनेगा। सिंपल है यार, देखो ये कॉपर है, ये इसको लात मारेगा, हटा देगा, तो ये बनाएगा CuSO4 एंड H2 गैस। अब जिनको भी ये लग रहा है कि ये सॉल्ट है, ये गलत है, ऐसा कुछ नहीं होगा। उसका रीज़न ये है कि जो कॉपर है वो हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव है। रिएक्टिव, एक मिनट, एक सेकेंड। रिएक्टिव है, इसका मतलब सिंपल है कि जो हाइड्रोजन की प्लेसमेंट है वो रिएक्टिविटी सीरीज़ में कॉपर के ऊपर है। तो कोई लो रिएक्टिविटी वाला मेटल दूसरे हाई रिएक्टिविटी वाले को डिस्प्लेस नहीं कर सकता, इसलिए कोई प्रोडक्ट नहीं बनेगा। वी विल गेट नो प्रोडक्ट। ठीक है जी, यहाँ एक बार और देख लीजिए, अच्छे से क्लैरिटी आ जाएगी। यहाँ देखिए एक मिनट, हाँ, तो ये हमारा रिएक्टिविटी सीरीज़ का ये ये है। यहाँ पे मैंने मोस्ट रिएक्टिव लिखा ऊपर में, नीचे लीस्ट रिएक्टिव है। तो अगर आप देखें तो हमें जिंक यहाँ मिल जाता है, ये अराउंड मिड में है, फिर हमें हाइड्रोजन यहाँ मिल जाता है। तो इसीलिए रिएक्शन पॉसिबल थी, क्योंकि जिंक ऊपर है, हाइड्रोजन नीचे है। पर अगर आप कॉपर का प्लेसमेंट देखेंगे तो आप पाएंगे कि कॉपर तो हाइड्रोजन के भी नीचे है। सो वो हाइड्रोजन से भी कम रिएक्टिव है, तो वो हाइड्रोजन को H2SO4, ये जो H2SO4 है, इससे डिस्प्लेस ही नहीं कर पाएगा। तो नो फॉर्मेशन होगा, कोई प्रोडक्ट नहीं बनेगा। होता यह है कि बहुत बार एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और हमें बताने की जल्दी होती है, हमें सॉल्व करने की जल्दी होती है, हम ऑप्शन में CuSO4 को टिक करके आ जाते हैं और क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो क्वेश्चन करने से पहले अगर हम ये थोड़ा रिएक्टिविटी सीरीज़ हमें याद हो जाए, लर्न हो जाए, तो उससे हमारा जीवन आसान हो जाएगा। तो आई होप आपको ये पूरा समझ में आया हो टॉपिक, और ये काफ़ी इजी है। पर क्वेश्चन कभी कभार बोर्ड में पूछ लेता है ये भी। टेस्ट, हाइड्रोजन का टेस्ट बताइए, तो उसमें आपको ये रिएक्शन समझानी पड़ेगी, ये समझाना पड़ेगा टेस्ट कैसे करना है। आपको ये बताना पड़ेगा कि ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जांपल है, और अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो ये भी अब आप सॉल्व कर सकते हैं। आई होप आपको ये पूरा समझ में आया हो टॉपिक, एंड मैंने अच्छे से समझाया हो। थैंक यू।